आप सभी का मेरे एनसीएम योग चैनल में स्वागत है। आज हम करते हैं उज्जयी। उज्जयी के कई प्रकार हैं, एक एक करके हम सब प्रकार को देखेंगे। उज्जयी यानी गर्मी पैदा करना। शरीर में गर्मी से हम अपने कफ का क्षालन करते हैं। कफ या म्यूकस, श्लेष्मा, इसको शरीर से निकालते हैं। इससे हमें सांस लेने में तकलीफ नहीं होती है और साइनस के प्रॉब्लम्स धीरे धीरे दूर होने लगते हैं। तो चलिए, पहला उज्जयी का फर्स्ट टाइप, पहला प्रकार, घर्षण के साथ रेचक, घर्षण के साथ पूरा, दूसरा प्रकार, हाथ को कमर पर रखेंगे, सीने में सांस भरेंगे और छोड़ेंगे घर्षण के साथ, रेचक, तीसरा प्रकार, हाथ को कोहनियों से बांध लीजिए, रेचक, पूरे, रेचक, पूरक, रेचक, पूरक, रेचक, चौथा प्रकार, पांचवा प्रकार, दूसरी तरफ से, छठा प्रकार, सातवां प्रकार, आठवां प्रकार, नौवां प्रकार, दसवां प्रकार, रिलैक्स। उज्जयी के इतने प्रकार करने की आवश्यकता नहीं है। जो भी प्रकार आपको अच्छा लगे उसे आप 5 से 10 बार जरूर कीजिएगा और इसका लाभ लीजिएगा। मेरे एनसीएम योग को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।